एक पेड़ की डाल में चिड़िया ने एक छोटा घोंसला बनाया था। घोंसले में उसके 4 बच्चे थे जो अभी बहुत छोटे थे। चिड़िया बच्चों के लिए दाना लाया करती थी। एक दिन चिड़िया के घोंसले के पास एक सांप आया। उसने देखा उसके छोटे छोटे बच्चे घोंसले से बाहर निकल रहे थे। सांप की नजर बच्चों पर थी। सांप किसी भी तरह बच्चों को अपने साथ ले गया। जब चिड़िया दाना लेकर आई तो उसने देखा उसके 3 बच्चे घोंसले में नहीं है। चिड़िया आसपास देखती, उसे कोई नहीं दिखता। कुछ ही दूरी पर एक सांप को बिल से बाहर निकलते देखा। सांप चिड़िया को देखते ही बिल में चला गया। चिड़िया और उसका बच्चा रोने लगे। तभी एक कौवा आया और पूछने लगा, क्या हुआ बहन, क्यों रो रही हो? चिड़िया बोली, इस बिल में एक सांप है। इसकी नजर हमेशा मेरे बच्चों पर रहती थी। आज ये मेरे बच्चों को ले ही गया। कौवा ने उसकी बात सुनी और चिड़िया की मदद करने लगा। दोनों पेड़ की डाल में छुप गए। सांप जैसे ही बाहर निकला, कौवे ने अपनी लंबी चोंच से सांप की गर्दन पकड़ ली और उसे एक टोकरी में बंद कर दिया और बिल से छोटे बच्चे बाहर निकल गए। अपने बच्चों को देखकर चिड़िया बहुत खुश हुई और कौवे का धन्यवाद करने लगी।